ऐसे ऑनलाइन क्लासेस में बहुत कम लोग होते हैं, क्या वजह है? सिग्नल्स का इशू है या क्या है? सर जी डेयर अलकान होता इंटरनेट इश्यूज थी सर। ज्यादा कमी था वो तकरीबन 100 100 पर आएगा ना। सर 100+ दिया हो सर। और यूट्यूब लेक्चर दम पैदा रिश्ते ही तो जुड़ी हुई है ना। हाँ वो बिल्कुल सर जी चाहता है नेट इश्यूज भी सर वही बयाल तबूरी। सो को स्टार्ट वाला मां आओ सर जी बस स्टार्ट वाले लिंक में सेंड कर दे मार्ट। अच्छा जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तो टुडे वी आर स्टार्टिंग द न्यू चैप्टर आर सेपरेशन टेक्निक एंड दैट इज द हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। ठीक है, सो एक्चुअली जीसी एज वी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस सेक्शन दैट इज आल्सो a very widely used technique, ठीक है, but still HPLC that is a much wider has much wider use than the GC, ठीक है, and it is used in almost all walks of life, ठीक है, including pharmaceutical sciences, and that is having a very wide applications, ठीक है, so it is the most versatile and widely used type of illusion chromatography, ठीक है, in our department we are having about 4 units of the HPLC, ठीक है, in different labs, and they are all in the working condition, ठीक है, so inshallah I will be moving through you people inshallah through a practical regarding the same, ठीक है, so it is the most versatile and widely used type of illusion chromatography. Okay, the technique is used by scientists for separating and determining species in a variety of organic, inorganic, and biological materials. Okay, so in any quality control lab, especially in the pharmaceuticals, okay, it is one of the mandatory requirements to have an HPLC unit. Okay, so it indicates the importance of this equipment. Okay. In liquid chromatography, the mobile phase is a liquid solvent containing the sample as a mixture of solute, as the name indicates, liquid chromatography. Okay. Now there are different types of HPLC. Okay. So they are often classified by separation mechanism or by types of stationary phases. Okay. So we can classify HPLC into different types based on either the separation mechanism, whether it is adsorption. Or whether it is partitioned, okay? Majority of these are actually partitions, okay? And similarly, there are other mechanisms as well. Or it can be separated by stationary phase. That is the nature of stationary phase, okay? Whether it is a polar or non-polar or other type of what is the particle size or different characteristics, okay? So the varieties include partition or liquid-liquid chromatography, okay? Similarly, adsorption. Are liquid solid chromatography, ion exchange, okay, or simply ion chromatography. Similarly, we are having size exclusion chromatography, okay, and there is two special types of chromatography. That is affinity chromatography and chiral chromatography, okay. So they are also available, okay. So these are different types, okay. So this is a versatile technique, and so is its techniques. That are employed. Okay, so the ultimate goal is to separate a mixture of analytes. Okay, so depending on the nature of the analytes and different other parameters, we can have a suitable type of the HPLC. Okay,
So most of this chapter deals with the column implications of these important types of chromatography. The final section, however, presents a brief description of planar liquid chromatography, because this technique provides a simple and inexpensive way of determining likely optimal conditions for column separation. ठीक है, मतलब ये इससे हमें उसकी समझने में मदद मिलेगी. इस तरह हमने फर्स्ट चैप्टर में भी डिस्कस किया था कॉलम और उसके डिफरेंट एट्रीब्यूट्स को, तो हम ब्रीफली पर डिस्कस करेंगे. ठीक है, नाउ इट्स ब्रीफ हिस्ट्री. ठीक है, सो अर्ली लिक्विड क्रोमेटोग्राफी वॉज कैरिड आउट इन ग्लास कॉलम्स विद डायमीटर्स ऑफ 10 to 15 मिलीमीटर. ठीक है, मतलब अर्लियर दिनों में जो है यानी सिंपल ग्रेविटी बेस्ड कॉलम्स होते थे, यानी उसमें जो है हम कॉलम लगाते थे. ठीक है, और उस कॉलम के ऊपर जो है उस पे हम एनालाइट या मिक्सर डालते थे और उसको इल्यूट करते थे विद द सूटेबल सॉल्वेंट. ठीक है, एंड दैट विल बी गेटिंग सेपरेटेड एज इट मूव डाउन थ्रू द कॉलम. ठीक है, इट वाज अ वेरी स्लो प्रोसीजर, आल्सो इट्स रिजोल्यूशन वाज नॉट दैट मच. ठीक है, एंड देयर आर मेनी अदर इश्यूज. ठीक है, तो अर्ली क्रोमेटोग्राफी वाज कैरिड आउट इन ग्लास कॉलम विद डायमीटर्स ऑफ 10 to 15 मिलीमीटर. The columns were packed with the 50 to 500 centimeter lengths of solid particles coated with an adsorbed liquid that formed the stationary phase. Okay? To ensure reasonable flow rates through this type of stationary phase, the particle size of the solid was kept larger than 150 to 200 micrometer. Okay? इसकी जो particle size थी वो बहुत ज़्यादा बड़ी होती थी. ठीक है, जिस तरह आप लोगों ने स्लरी सिलिका की. ठीक है, और कॉलम भी आप लोगों ने बनाया होगा, कॉलम बेड. ठीक है, इन द योर एक्सपेरिमेंट के उसमें जो है बड़े बड़े पार्टिकल्स ऑफ सिलिका जो है दे आर एक्चुअली प्रेजेंट. ठीक है, सो इवन देन फ्लो रेट्स वर एट बेस्ट ए फ्यू टेंथ ऑफ ए मिलीमीटर पर मिनट. इन इंतहाई स्लो अंदाज में जो है इल्यूजन होती थी. ठीक है, सो द सेपरेशन टाइम वर लॉन्ग एंड ऑफन सेवरल आवर्स. ठीक है, यानी घंटों उस पर लगते थे. सिमिलरली अटेम्प्ट्स टू स्पीड अप दिस क्लासिक प्रोसीजर बाय अप्लाइंग वैक्यूम और प्रेशर वर नॉट इफेक्टिव, because increases in flow rates tended to increase plate heights leading to decreasing efficiencies. ठीक है, मतलब है कि अगर आप उस पे ऊपर से वैक्यूम नीचे से लगाते हैं या ऊपर से आप प्रेशर डालते हैं तो उसमें भी सेपरेशन वार जो है वो इम्प्रूव नहीं होती थी, बिकॉज क्योंकि उसकी जो पार्टिकल साइज थी और जो डिफरेंट एट्रीब्यूट्स थी वो देट वर एक्चुअली नॉट अलाउिंग प्रॉपर सेपरेशन. ठीक है, then early in the development of the liquid chromatography, scientists realized that major increases in the column efficiency could be achieved by decreasing the particle size of packets. theek hai, ye aaj hum discuss kar rahe hain ki jo actual jo column efficiency jis tarah humne discuss ki thi to avoid the tailing or the fronting and the broadening of the peak. theek hai, to usko minimize karne ke liye hum kya karte hain ki jo one of the major parameters jo hai that is the particle size आप द पैकिंग्स. ठीक है, जितना आप पैकिंग साइज को कम करते जाते हैं उतना ही कॉलम की जो हाइट इफिशेंसी जो है वो इंक्रीज होती है, बिकॉज द प्लेट हाइट डिक्रीजेस. ठीक है, ये हम आगे जाके डिस्कस कर रहे हैं आज. सो इट वाज नॉट अंटिल द लेट 1960s हाउएवर दैट द टेक्नोलॉजी फॉर प्रोड्यूसिंग एंड यूजिंग पैकिंग्स विद पार्टिकल डायमीटर्स एज स्मॉल एज 3 to 10 micrometer वाज डेवलप्ड. ठीक है, now this technology required sophisticated instruments operating at high pressures which contrasted markedly with the simple column glass columns of classic gravity flow liquid chromatography. Okay? Now the name high performance liquid chromatography was originally used to distinguish these newer procedures from the original gravity flow methods. Today, virtually all liquid chromatography is done using pressurized flow, and we use abbreviation LC or HPLC interchangeably. ठीक है, मतलब ये है कि आजकल जो सिस्टम यूज होते हैं, so they are operated at a very high pressures of several thousand psi pressure जो है उसको हम operate करते हैं. As a result, जो time है और जो separation time है और जो separation है, that is greatly enhanced. ठीक है. Now, over the past 2 decades, the ever-increasing need for rapid and efficient separations has stimulated the development of ultra-high-performance liquid chromatography (UHPLC). ठीक है, इसका एक यूनिट जो है वो हमारे डिपार्टमेंट में मौजूद है, मैं आपको दिखा दूंगा इंशाल्लाह, which relies on packings of sub 2 micrometer. यानी 2 micrometer से भी छोटी पार्टिकल जो है उसमें, और जो प्रेशर है दैट इज अप टू 20,000 psi. ठीक है, 20,000 psi तक जो है उसमें प्रेशर
आप उसमें एम्प्लॉय कर सकते हैं, ठीक है, दैट इज इंक्रीजिंग द टाइम ऑफ एनालिसिस, ठीक है। नाउ सिंस 2004 मैन्युफैक्चरर्स ऑफ एचपीएलसी इक्विपमेंट हैव एडेड यू एचपीएलसी कैपेबिलिटीज टू मेनी ऑफ देयर इंस्ट्रूमेंट्स, ठीक है, ठीक है। ये एक फोटो आप देख सकते हैं, ठीक है। आप लोग आवाज और तस्वीर आ रही है आप लोगों को? यस सर, क्लियर है सब कुछ, ठीक है जी। तो ये एक सिंपल यूनिट है, इसी तरह का यूनिट मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। इसके डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। सो दैट इज अ टिपिकल एचपीएलसी यूनिट, ठीक है। नाउ स्कोप ऑफ द एचपीएलसी इज द मोस्ट वाइडली यूज्ड ऑफ, ठीक है, ऑफ ऑल द एनालिटिकल सेपरेशन टेक्निक्स। रीजन क्या है फॉर द पॉपुलरिटी ऑफ द मेथड आर इट्स सेंसिटिविटी, ठीक है, इट्स रीडी एडाप्टेबिलिटी, इसको आप अडॉप्ट कर सकते हैं टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो है कंपाउंड्स, ठीक है, टू एक्यूरेट क्वांटिटेटिव डिटरमिनेशंस, इट्स ईज ऑफ ऑटोमेशन, इसको आप फुली ऑटोमेट कर सकते हैं इंक्लूडिंग इंजेक्शन, इट्स सुटेबिलिटी फॉर सेपरेटिंग नॉन वोलेटाइल स्पीशीज और थर्मली फ्रेजाइल वंस, ठीक है, यानी जीसी पे तो हम जो है नॉन वोलेटाइल लेबाइल सब्सटेंसेस उसको नहीं कर सकते। एंड अबव ऑल इट्स वाइड स्प्रेड एप्लीकेबिलिटी टू सब्सटेंसेस दैट आर इंपॉर्टेंट टू इंडस्ट्री to many fields of sciences and to the public, ठीक है, मतलब कि this is a very versatile technique, जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो HPLC है, so that is a very useful machine in any lab, ठीक है। Example of such materials include amino acids, proteins, nucleic acids, hydrocarbons, carbohydrates, drugs, terpenoids, pesticides, antibiotics, substances, ठीक है, and much more, ठीक है। Now, if you see to this graph, ठीक है, so you can see that we can have an HPLC separation procedure for literally any kind of molecule available, ठीक है, whether it is on the basis of size or it is on the basis of chemical structure, whether it is ionic or it is non-ionic, ठीक है। आप देख लें, ये पिक्चर नजर आ रही है आप लोगों को साहब? सर इसको थोड़ा सा ज़ूम कर दे। अच्छा जी, देखो क्वालिटी तो खराब नहीं हो रही इसकी? नो सर। हाँ नहीं सर, क्वालिटी ठीक है। ठीक है जी, ठीक है। अब इसको अगर आप देख लें तो वी कैन क्लासिफाई मॉलिक्यूल्स ऑन द बेसिस ऑफ साइज, ठीक है, मतलब ये 1,00,000, 10,000, 1,000, 100 और उससे छोटे, ठीक है। इसी तरह वी कैन क्लासिफाई मॉलिक्यूल्स ऑन द बेसिस ऑफ कि वेदर वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सॉल्युबल है या वाटर सॉल्युबल है, ठीक है जी। फिर इसमें हम ये देख सकते हैं कि वेदर द कंपाउंड्स आर आयोनिक, यानी वो आयंस बनाते हैं इन द सॉल्यूशन, या वो जो है पार्शियली आयनिक है, जिस तरह फॉर एग्जांपल मीथनोल है या वाटर है, या इस तरह कि उस पे पार्शियल चार्ज तो होता है बट दे आर स्टिल मॉलिक्यूल्स। समझ आ रही है आपको? तो ठीक है जी, अब जितनी भी हमारे पास टेक्निक्स है, ठीक है, सो दे आर एक्चुअली कंप्लीमेंट्री टू ईच अदर, मतलब कि एक कंपाउंड अगर एक से नहीं होता तो वो दूसरे से होता है, ठीक है, और दूसरे से नहीं होता तो तीसरे से, तीसरे से नहीं तो चौथे से, ठीक है। देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एचपीएलसी टेक्निक्स, तो जितनी भी हमारे पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंपाउंड हो सकते हैं उसके बेस पे जो हमारे पास डिफरेंट टेक्निक्स आर कैन बी अवेलेबल आर कैन बी मेड अवेलेबल, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी है, ठीक है, जो इंतहाई बड़े मॉलिक्यूल्स है तो उसको जो है आप साइज एक्सक्लूजन के जरिए सेपरेट कर सकते हैं। इसी तरह साइज एक्सक्लूजन में आपके पास एक जेल परमिएशन है और एक जेल फिल्ट्रेशन है, ठीक है, ये दो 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 टाइप्स है, ठीक है। इसी तरह आप इसको रिवर्स फेज जो है एक और टाइप है उसकी जरिए भी आप कर सकते हैं, आयन एक्सचेंज एंड रिवर्स फेज, ठीक है। तो इसमें अगर आप देख लें तो ये दोनों जो है दोनों तरह के मेथड्स को हम उसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह जो ऑर्गेनिक सॉल्युबल मॉलिक्यूल्स है, ठीक है, तो उसमें जो है दो तरह के हैं, एक फुली नॉन पोलर है और एक जो है वो है कि जिस पे चार्ज मौजूद है, ठीक है, सो दे आर पोलर, ठीक है जी। तो जो पोलर है डेफिनेटली दे विल बी सॉल्युबल इन द पोलर सॉल्वेंट्स, पोलर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स जिस तरह मीथनॉल है, ठीक है, और जो नॉन पोलर है तो वो जो है नॉन पोलर में जिस तरह एक्जेन इन हेक्जेन है उसमें सॉल्युबल होंगे, ठीक है। तो हमारे पास नॉर्मल फेज क्रोमेटोग्राफी भी है, ठीक है,
केस में जो है हम कम्प्लीटली नॉन पोलर जो है वो मोबाइल फेज यूज़ करते हैं, ठीक है, तो वो हमारे पास अक्सर एडजॉर्प्शन जो है क्रोमेटोग्राफी हो सकती है, ठीक है। इसी तरह हमारे पास रिवर्स फेज क्रोमेटोग्राफी भी हो सकती है। रिवर्स फेज में, रिवर्स फेज और नॉर्मल में डिफरेंस ये है कि रिवर्स फेज में हमारे पास जो कॉलम होता है स्टेशनरी फेज वो नॉन पोलर होता है, ठीक है, और जो एनालाइट जो क्या नाम है सॉल्यूशन होता है सॉल्वेंट, ठीक है, या मोबाइल फेज, तो वो हमारे पास जो है वो नॉन पोलर, वो पोलर होता है, ठीक है। और नॉर्मल फेज में हमारे पास जो मोबाइल फेज है वो नॉन पोलर होता है और कॉलम जो है दैट इज पोलर, ठीक है। इसी तरह जो स्मॉल मॉलिक्यूल्स हैं उसको हम टेट्राहाइड्रोफ्यूरेंस के जरिए जो है उसको हम जो है सेपरेट कर सकते हैं थ्रू जेल परमिएशन, ठीक है। इसी तरह जो नॉन आयनिक और आयनिक जो वाटर सॉल्युबल है तो उसमें भी जो नॉन आयनिक है उसको हम रिवर्स फेज के थ्रू और जो आयनिक है तो उसको जो है हम आयन एक्सचेंज क्रोमेटोग्राफी के जरिए जो है उसको सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। इसका मतलब है कि ऑल दीज टेक्निक्स आर जो है कम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर एंड दे रीइंफोर्स ईच अदर, ठीक। सो रिवील्ड आर द वेरियस लिक्विड क्रोमेटोग्राफिक प्रोसीजर्स आर कम्प्लीमेंट्री इन देयर एप्लीकेशन, ठीक है। दस फॉर सॉल्यूट्स हैविंग मॉलिक्यूलर मासेस ग्रेटर देन 10,000 size exclusion chromatography is often used, although it is now becoming possible to handle such compounds by reversed phase chromatography as well, ठीक है। For lower molecular mass ionic species, ion exchange chromatography is widely used, ठीक है। Small polar but non-ionic species are best handled by reversed phase methods. In addition, this procedure is frequently used for separating members of a homologous series, ठीक है। Adsorption chromatography was once used for separating non-polar species, structural isomers and compound classes such as aliphatic hydrocarbons for aliphatic alcohols. Because of the problem with retention reproducibility and irreversible adsorption, adsorption chromatography with liquid with solid stationary phases has been largely replaced by normal phases. मतलब ये कि adsorption chromatography is not an attractive chromatography, ठीक है। So better to convert any adsorption chromatography into any other type, especially जो है partition chromatography में अगर इसको आप convert कर लेते हैं, ठीक है। Among the specialized forms of LC, affinity chromatography is widely used for isolation and preparation of the biomolecules, and chiral chromatography is used for separating enantiomers, ठीक है। LMD type of enantiomers that are separated with the chiral chromatography, ठीक है। अच्छा जी, अब देर आर मेनी पैरामीटर्स वाइल डेवलपिंग ए मेथड फॉर द सेपरेशन ऑफ द मॉलिक्यूल, जिस तरह हमने डीसी में और उससे पहले वाले चैप्टर में डिस्कस किया, ठीक। बट देर आर टू मेजर पैरामीटर्स, ठीक है, दैट इफेक्ट कॉलम एफिशिएंसी, ठीक है। ये एलसी में अगर आपकी कॉलम एफिशिएंसी अच्छी है, ठीक है, तो वो जो है देर आर टू मेजर थिंग्स दैट मस्ट बी कंसिडर्ड, ठीक है। और उसमें सिंपल क्या है, एक है पार्टिकल साइज ऑफ द पैकिंग, ठीक है, यानी जो आपके पास पैकिंग है उसकी जो है पार्टिकल साइज स्टेशनरी फेज का वो क्या है, ठीक है। इसको अगर आप देखते हैं, मैंने आपको पहले भी इस तरह के ग्राफ फर्स्ट चैप्टर ऑफ दिस सेपरेशन में दिखाया था, ठीक है। सो लुक एट दिस कॉलम, इसमें आप देख ले, इज इट विजिबल टू ऑल ऑफ यू? Yes, sir. इसमें अगर आप देखते हैं तो हमारे पास पार्टिकल साइज को आप जितना रिड्यूस करते हैं 44, 34, 22, 13, 8.86, ठीक है जी, तो जितना आप इसको कम करते हैं तो आपके पास जो प्लेट हाइट है, ठीक है, सो दैट इज ड्रास्टिकली रिड्यूस्ड, होता है नहीं हो रहा? सर रिपीट करें सकिए? एवं इस ग्राफ का क्या मतलब है, आप बताएं ना जरा, ये ग्राफ आपको क्या शो करता है? सर पीक हाइट के साथ साथ जो वेलोसिटी है वो भी इंक्रीज हो रही है। वेलोसिटी को छोड़ो, वेलोसिटी के साथ तो ये ग्राफ चेंज होता है ना, आप लीनियर वेलोसिटी जो है मतलब जो इल्यूजन स्पीड है, ठीक है, उसको आप देखते हैं, मगर जो लीनियरिटी है उसको आप देख ले, ठीक है। प्लेट हाइट जो है, ठीक है, प्लेट हाइट, यस सर, दैट इज रिड्यूस्ड विद
रिड्यूसिंग द पार्टिकल साइज, हो रहा है नहीं हो रहा? यस सर, ये तो इल्यूजन है ना, उसकी पैरामीटर है, ठीक है। यानी किसी भी लीनियर वेलोसिटी पे आपका पार्टिकल साइज अगर 6.1 है, ठीक है, तो थियोरेटिकल जो प्लेट हाइट है वो आपके पास तकरीबन 0 तक अप्रोच कर रहा है, ठीक है। इसी तरह जितना आप पार्टिकल साइज बढ़ाते हैं तो आपके पास जो है प्लेट हाइट बढ़ता है, ठीक है। अब प्लेट हाइट अगर एक कॉलम का बढ़ेगा या कम होगा तो इसका क्या मतलब है हेमंत? कॉलम की लेंथ इंक्रीज हो रही है। प्लेट हाइट अगर कम होती है तो इसका मतलब है कि कार्य एफिशिएंसी बढ़ेगी, सही है ना? सर समझ नहीं आई इस बात की। प्लेट हाइट ये हमने डिस्कस किया था ना यार फर्स्ट चैप्टर में, कि प्लेट हाइट अगर आपके पास कम होती है, ठीक है, तो इसका मतलब है कि जितना नंबर आप प्लेट्स बढ़ेंगे उतना ही उसकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, सही है? सर ये थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बता दें, मुझे ये वाला पॉइंट नहीं क्लियर हो रहा। अच्छा, एक कॉलम है, ठीक है, कॉलम जो है आपके पास 25 सेंटीमीटर कॉलम है, ठीक है जी। अब उस 25 सेंटीमीटर कॉलम में दो कॉलम है आपके पास, ठीक है। एक कॉलम की जो थ्योरेटिकल प्लेट है वो है 40, वो जो है वो है ये है 5 या 4 बनता है, ठीक है, 4 है, 4, ठीक है जी। तो 25 डिवाइडेड बाय 4 आपके पास कितना आएगा? 6 point something, चलो 6 point, यानी रफली आप बता दे, ठीक है। और यहाँ पे तो इसका मतलब है कि आपके पास अगर ये पार्टिकल साइज है तो उस कॉलम के 25 सेंटीमीटर में आपके पास 6 थ्योरेटिकल प्लेट्स है, ठीक है जी। अब यहाँ पे आपके पास 6 माइक्रोमीटर अगर है, ठीक है जी, तो आपके पास थ्योरेटिकल प्लेट है तकरीबन 0 से थोड़ा सा ऊपर, ठीक है, तो इसमें आपकी थ्योरेटिकल प्लेट्स कितने बनेंगे? हेलो, आवाज दर्जी? यस सर, ऑलमोस्ट 50। 50, अब थ्योरेटिकल प्लेट्स एक कॉलम की 50 है और दूसरी की 6 है, तो एफिशिएंसी किसकी ज्यादा होगी यार? 50 वाले की। सिंपल इज दैट, ठीक है जी। तो इसका मतलब है कि जितना हम पार्टिकल साइज कम करते जाते हैं उतना ही थ्योरेटिकल प्लेट्स जो है वो कम होती जाती है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जितना पार्टिकल साइज कम करेंगे उतना ही कॉलम एफिशिएंसी जो है दैट विल बी इंक्रीज, ठीक है जी। यस सर, क्लियर है। तो द डिस्कशन, ठीक है जी, ऑन ब्रॉड बैंड ब्रॉडनिंग, जिस तरह हमने डिस्कस किया था इन द वेरी फर्स्ट चैप्टर ऑफ दिस सेपरेशन टेक्निक्स, ठीक है। तो बैंड ब्रॉडनिंग या जो फ्रंटिंग होती है, टेलिंग होती है, ठीक है, तो ये दैट इज बिकॉज ऑफ दोज रीजन जो हमने डिस्कस किए थे पिछले, ठीक है, उसको रिपीट करने की जरूरत नहीं है। हियर वी इलस्ट्रेट द इंपॉर्टेंस इफेक्ट ऑफ स्टेशनरी फेस पार्टिकल साइज एंड डिस्क्राइब टू एडिशनल सोर्स ऑफ जोन स्प्रेडिंग दैट आर सम टाइम्स ऑफ कंसिडरेबल इंपॉर्टेंस टू इंसी। मतलब है कि पार्टिकल साइज सिंपल दैट इज ए वेरी जो है सिग्निफिकेंट जो है पैरामीटर इन द कॉलम एफिशिएंसी, ठीक है। सो द मोबाइल फेज मास ट्रांसफर कोएफिशिएंट रिवील्स दैट एफिशिएंसी ऑफ एन एलसी कॉलम शुड इंप्रूव ड्रामेटिकली एज द पार्टिकल साइज डिक्रीजेस, ठीक है। इट इज एन एक्सपेरिमेंटल डेमोंस्ट्रेशन दैट मैंने आपको बताया, वेयर इट्स इज सीन दैट अ रिडक्शन ऑफ द पार्टिकल साइज फॉर 45 टू 6 माइक्रोमीटर रिजल्ट्स इन अ 10-fold और मोर डिक्रीज इन द प्लेट हाइट, ठीक है। दूसरा जो है हमारे पास एक इम्पोर्टेंट पैरामीटर है एक्स्ट्रा कॉलम बैंड ब्रॉडनिंग, ठीक है जी। बैंड ब्रॉडनिंग हमारे पास एक और वजह से भी हो सकती है, और वो क्या है? एक्स्ट्रा कॉलम बैंड ब्रॉडनिंग, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो फ्लूइड कॉलम की तरफ आ रही है, ठीक है, तो वो उससे पहले भी कुछ ट्यूबिंग से पास हो रही है, ठीक है, और जब कॉलम से गुजर जाए उसके बाद भी जो है वो डिटेक्टर की तरफ जब आती है तो उसमें भी ट्यूबिंग जो है वो मौजूद है, ठीक है। अब उन ट्यूबिंग में जो फ्लूइड जा रही है, ठीक है, तो डेफिनेटली उसमें जो वॉल्स के साथ जो फेज है, ठीक है, वो बिकॉज ऑफ द एड्सॉर्प्शन एंड मेनी अदर विस्कोसिटी वगैरह वो
डेट विल लेग बिहाइंड, और जो दरमियान में जो फेस जा रही है, ठीक है, जो एनालाइट जा रहा है, तो वो जो है आगे निकल जाएगा, ठीक है, समझ आ रही है या नहीं। इसकी वजह से इस जो एनालाइट है वो जो है एक खास बैंड में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, कुछ थोड़ा पहले जा रहा है जो दरमियान में जा रहा है, और कुछ जो है जो वाल के साथ अटैच है तो आहिस्ता बाद में निकल रहा है, ठीक है जी। तो इस वजह से जो डिटेक्टर को एनालाइट जा रहा है या कॉलम में जा रहा है तो वो साइमल्टेनियसली एट वन टाइम नहीं जा रहा, जिसकी वजह से ब्रॉडनिंग वो जो है हो जाती है, ठीक है जी। सो इन एलसी सिग्निफिकेंट बैंड ब्रॉडनिंग समटाइम्स अकर्स आउटसाइड द कॉलम पैकिंग इटसेल्फ। दिस एक्स्ट्रा कॉलम बैंड ब्रॉडनिंग अकर्स एज द सॉल्यूट इज कैरीड थ्रू ओपन ट्यूब्स सच एज दोस फाउंड इन द इंजेक्शन सिस्टम, ठीक है। द डिटेक्टर रीजन एंड द पाइपिंग कनेक्टिंग द वेरियस कंपोनेंट्स ऑफ द सिस्टम। इसका खुलासा ये है कि आपने कॉलम के अलावा जितनी भी ट्यूबिंग सिस्टम्स है, ठीक है, तो उसको आपने एक तो जितना आप नैरो कर सकते हैं आप नैरो बना ले, दूसरा ही कि वो जितना उसकी आप लेंथ कम कर सकते हैं तो उतना ही आप उसकी लेंथ कम कर दे, बस सिंपल इज दैट, ठीक है। इसका लुबिलवा खुलासा ये है। हियर ब्रॉडनिंग अराइजेस फ्रॉम डिफरेंस इन फ्लो रेट्स बिटवीन लेयर्स ऑफ लिक्विड एडजेसेंट टू द वॉल एंड सेंटर ऑफ द ट्यूब। एज अ रिजल्ट द सेंटर पार्ट ऑफ द सॉल्यूट बैंड मूव्स मोर रैपिडली देन द पेरिफेरल पार्ट, ठीक है। एक्स्ट्रा कॉलम ब्रॉडनिंग कैन बिकम क्वाइट सीरियस व्हेन स्मॉल मोर कॉलम्स आर यूज्ड। हियर द रेडियस ऑफ द एक्स्ट्रा कॉलम कंपोनेंट शुड बी रिड्यूस्ड टू 0.01 इंच और लेस एंड द लेंथ ऑफ एक्स्ट्रा कॉलम ट्यूबिंग्स मेड एज स्मॉल एज फीजिबल टू मिनिमाइज द सोर्स ऑफ ब्रॉडनिंग, ठीक है। तो मतलब ये हुआ कि एक तो आप कॉलम पैकिंग को साइज को कम कर दें, ठीक है जी, उसको जितना माइक्रोमीटर लेंथ पे जितना आप कम कर सकते हैं उतना उसमें वो अच्छा होगा, और दूसरा आप है उसको आप कम कर ले, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपकी जो रिजोल्यूशन है वो बढ़ जाएगी। इज इट क्लियर? आज के लिए काफी है, सही। इफ देयर इज एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क। सर, जो अभी बैंड ब्रॉडनिंग में हमने पढ़ा है एक्स्ट्रा कॉलम्स जो आ जाते हैं, एक्स्ट्रा बैंड्स तो सर वो जो कॉलम की लेंथ होती है वो तो फिक्स्ड होती है, तो फिर वो एक्स्ट्रा बैंड्स कहाँ पे बनते हैं? कौन से एक्स्ट्रा बैंड्स? सर अभी ये जो बैंड ब्रॉडनिंग में हमने पढ़ा है, बैंड ब्रॉडनिंग तो आप जो है अगर आप देख ले तो मतलब एक ही कॉलम से वो बैंड निकल रही है ना, तो उसमें जो है फ्रंटिंग या टेलिंग हो रही है। यस सर। तो वो तो एक ही मतलब कॉलम है ना, उससे निकल रही है ना। आप क्या कहना चाहती हैं, जरा रिपीट करें। सर आप वो स्लाइड डिस्प्ले कर सकते हैं? ये स्लाइड कौन सी वाली? सर यही बैंड ब्रॉडनिंग वाली। ये वाली सर स्क्रीन पे नहीं है। स्क्रीन पे नहीं है। जी ये वाली। यस सर। सर इसमें एक्स्ट्रा कॉलम का क्या मतलब है? किधर है एक्स्ट्रा कॉलम? एक्स्ट्रा कॉलम का मतलब एक्स्ट्रा कॉलम नहीं है, नहीं दूसरा कॉलम। एक्स्ट्रा कॉलम का मतलब है कॉलम से बाहर, ठीक है सर। कॉलम से बाहर वो कहां जाएगा? देखो कॉलम जब डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है, तो कॉलम से इस तरफ भी ट्यूबिंग है टुवर्ड द डिटेक्टर और उस तरफ भी है जहां से एनालाइट आ रहा है, सही है? यस सर। तो वो जो ट्यूब है ना वो जिसमें वो आ रहा है, ठीक है, टुवर्ड द कॉलम, वो तो ये वहां पे क्या हो रहा है कि जो सॉल्यूट जो आ रहा है, ठीक है, जिसमें सॉल्यूशन है एनालाइट भी है, तो वो सॉल्यूशन जब वो पाइप से गुजर रहा है, ठीक है, तो उसका जो दरमियानी वाला जो फेज है वो जो है आगे जा रहा है, और जो वॉल्स के साथ अटैच है तो वो बिकॉज ऑफ द एडसॉर्प्शन वो पीछे लेग बिहाइंड है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जस्ट फॉर ए फ्रैक्शन ऑफ सेकंड एनालाइट का थोड़ा सा हिस्सा जो है वो पहले जा रहा है और फिर थोड़ा सा उसकी थोड़ी सी बात जा रहा है, ठीक है। तो जब वो कॉलम में जो है एक ही टाइम में जो है वो एंटर नहीं होगा, ठीक है, तो वहां पे वो निकलेगा भी उसी तरह लेग बिहाइंड, ठीक है ना। तो उससे जो है यू आर एक्सपीरियंसिंग बैंड ब्रॉडनिंग।
यस सर, क्लियर है। समझ आ गई या नहीं, वैसे बता दी। नहीं नहीं सर, आ गई है। सही, ठीक है, चलो। सर रिवर्स फेज सब बताएं, वो समझ नहीं आई। जी हेलो, जी बताएं। सर रिवर्स फेज वाला एक बार रिपीट कर लें। रिवर्स फेज, देखो हमारे पास दो तरह की क्रोमेटोग्राफी है, ठीक है। एक में ये होता है कि जो कॉलम होता है, कॉलम, ठीक है, कॉलम जो है वो पोलर होता है, ठीक है, और एक वो होता है जिसमें कॉलम नॉन पोलर होता है, ठीक है। अब रूटीन में जो बहुत पहले से जो चला आ रहा था वो ये है कि हमारे पास कॉलम पोलर होगा, ठीक है, कॉलम पोलर होता है, ठीक है, और नॉन पोलर जो है वो सॉल्वेंट हम नॉन पोलर यूज करते हैं, तो जो हमारे पास एनालाइट से दे डिस्ट्रीब्यूट बिटवीन द पोलर एंड नॉन पोलर, ठीक है। मगर फिर जो है जो एडवांस टेक्निक्स है उसमें ये आ गया है कि जो कार्बन जो कॉलम कोटिंग है तो उसको हम नॉन पोलर मटेरियल से जो है उसको कोट कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो स्टेशनरी फेज है वो नॉन पोलर हम बना देते हैं, ठीक है, जिसको इसको हम कहते हैं कार्बन 13 और जो मुख्तलिफ किस्म के जो है कॉलम जो है हमारे पास अवेलेबल होते हैं, ठीक है। और जो ऊपर से हम फिर सॉल्वेंट डालते हैं तो हमारे पास जो है वो पोलर हो जाता है, ठीक है। तो हम ये जो फेज है उसको आप रिवर्स कर लेते हैं, यानी पोलर को आप नॉन पोलर में और नॉन पोलर को पोलर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो एक को नॉर्मल फेज कहते हैं और दूसरे को हम रिवर्स फेज क्रोमेटोग्राफी कहते हैं, ठीक है। सही है जी अरिवा, अच्छा ठीक है। एनी क्वेश्चन? कोई क्वेश्चन हो तो ठीक है, अदरवाइज यू पीपल मेल यू।